सवाल तो पूछ बोलेगा ना। नहीं होता जाएगा इसका बिल्कुल देसी चुकी भी अपनी है लेकिन क्या बोले? अस्सलाम वालेकुम। होए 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 होए। अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक टू अ न्यू वीडियो। आज आपके भाई ने किया इंट्रोडक्शन, बड़े मज़े का। जाके देखो वीडियो कैसी है। अगर अच्छी लगी हो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। इसी नाम से दानी ईमान के नाम से मेरा टिकटॉक अकाउंट भी है और यूट्यूब चैनल भी है। दोनों को लाइक फॉलो सब्सक्राइब जो होता है कर देना। और मज़े मज़े के चैलेंजेस मुझे कमेंट में सजेस्ट करो, बताओ यार नेक्स्ट कौन सा चैलेंज बनाऊँ मैं। लव यू। कहता अब तक वीडियो देखो और एंजॉय करो। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। जी फरमाए ना कुछ कहे मैं। ठीक है। अस्सलाम वालेकुम जी ब्रदर। अस्सलाम वालेकुम। हम भी रिप्लाई करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी। अच्छा सवाल तो पूछ बोलेगा ना। अस्सलाम वालेकुम। क्या नाम है आपका? अब्दुल्ला। अब्दुल्ला भाई है। मैंने कहा मैं खामोशी से पूछता हूँ क्या जवाब देते हैं। तो मुझसे पता नहीं आप क्या पूछेगा, हम क्या बताएं। वारी पहले आवे वैसे पहले देर की कोशिश करो ताकि तुम्हारी वारी पहले आवे ते पुलिस चुप भी ना हो। सोची ना बोलते सही। बड़ा हरामी हो बेटा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। इसकी आवाज बहुत ऊंची है, क्या आवाज आएगी? यार का सवाल तुमसे रखा हुआ है ना। बिल्कुल देसी कुकड़ भी अपनी है लेकिन इसकी कुकड़ नहीं होता जाएगा इसका बिल्कुल देसी चुकी भी अपनी है लेकिन काम क्या बोले? इसमें छोटा रस मजेदार मजा नहीं होता बस यार आप। बिल्कुल देसी कुकड़ भी अपनी है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल है खान साहब? शुक्र है खैर। ये आपका दुकान है? जी क्या नाम है आपका? सोहेल। सोहेल भाई हैं। जी सोहेल भाई आप अपने सुनो। टाइम पास क्या बोला है? ये बात कौन है ये लोग? राजू वीडियो नहीं बनाना चाहते। वाला सब क्यों हो? वैसे मैंने कहा जाके देखते हैं, बोलेंगे कुछ नहीं। खान साहब आगे से क्या कहते हैं? ठीक है अच्छी लगी वीडियो आपको? ठीक है। वीडियो तो देखी नहीं अभी आपने। हाँ ठीक है देख लेगा ना। मेरा चैनल है यूट्यूब पे दानी ईमान के नाम से। ठीक है। मुझे पहचानते हैं वैसे? देखा हुआ आपने? नहीं देख। मैं इतना फेमस हूँ, मुझे आप नहीं जानते? नहीं जानता हूँ। मेरा नाम दानी है ना। मैं कहूँगा आप मुझे जानते हैं, आप कहना मैं जानता हूँ, आप यूट्यूबर हो। ठीक है? ठीक आप मुझे जानते हैं? ठीक है ना जानते। झूठ बोलो। किधर देखा है आपने मुझे? इधर तक सलाम ही देख। इतनी खुशी मुझे। मैं यूट्यूबर हूँ ना, मशहूर हूँ। हाँ ठीक है। सबको बोले भाई को लाइक सब्सक्राइब कर दें। भाई को लाइव से। ठीक है खान साहब, जज़ाकल्लाह, थैंक यू।
ओए होए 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 होए, ये ब्रांड है वो, कमो पेश 15-20 हजार का बलैन है, ये पूरा नहीं है। पूरा नहीं है, आटो में नीटर बहुत बड़ा ब्रांड है खान साहब, यही तो मसला है कि पूरा नहीं है। ये ब्रांड है बहुत बड़ा, ये आटम नीटर। क्या करेंगे जब पूरा नहीं आएगा। जो मुझे लाइक ना करे जो मुझे कमेंट ना करे